दोस्तों ये है इसका सबवूफर। एकदम मतलब डीप ब्लैक में नहीं है, थोड़ा थोड़ा ग्रेइश है। हाँ लेकिन जो उसकी फ्रंट है ना, ये देखो ज़्यादा ब्लैक है, ये पीछे ग्रे है। और 19-20 थोड़ा बड़ा है SL6Y के सबवूफर से। और यहाँ पे हल्का से बाहर निकला हुआ है डिज़ाइन, शायद यहाँ से आपको पता चल रहा होगा। और पीछे से ऐसे दिखता है, वैसे SL6Y की तरह जितना ही बड़ा पोर्ट है इसका। और ये पीछे LG वगैरह लिखा हुआ और पेयरिंग बटन वगैरह, जिसकी मुझे कभी ज़रूरत पड़ी नहीं। और ये फिक्स पावर कोड है, निकाला नहीं जा सकता इसे। तो ये है ओवरऑल एक सिंपल सोबर साइज सबवूफर। और अब हम करते हैं इसकी परफॉर्मेंस टेस्ट। ये सामने की तरफ इन्होंने इस बार लाइट दी है, पिछली बार पीछे से लाइट थी। कोई इसका तो नहीं बनता कोई फ़ायदा, लेकिन चलो दी है तो दी है। दोस्तों इसकी आवाज़ 15 पर है, ठीक है। और ये 100 तक जाती है। और सबवूफर चलो 6 कर देते हैं जो कि फुल है। और ये बेस 0 है, चलो फुल ही कर देते हैं। और मोड है सिनेमा, ठीक है। सिनेमा करूँ कि स्टैंडर्ड? चलो सिनेमा एक बार रहने देता हूँ, फिर स्टैंडर्ड। और यहाँ से इसका थका हुआ सॉन्ग चलाते हैं हम। टीवी का रिमोट, दोस्तों एक बार फिर से बता देता हूँ, इसकी साउंड जाती है 100 तक, ठीक है। और ये मैंने 15 पर किया हुआ था, चलो मैं थोड़ा और तेज़ कर देता हूँ, चलो 25 कर देता हूँ। इससे लगेगा कि एकदम 1/4 आवाज़ खोल दी है मैंने। मैं क्यों नहीं खोलता, क्योंकि ये बहुत ही तगड़ा सारा सिस्टम है और आवाज़ बड़ी तेज़ हो जाती है। और अब मैं इसे एक बार इसके पोर्ट की तरफ ले जाता हूँ, ठीक है। दोस्तों वही सिनेमा मोड है जो कि बेस्ट है। और आवाज़ अभी 25 पर ही, यानी कि 1/4। और ये सॉन्ग में एक बार वो क्लैरिटी सुनने की कोशिश करना, जो सराउंड मैं सुन रहा हूँ शायद आपको ना पाए, इसके लिए सॉरी, बट सुनो। कॉपीराइट का डर लगता है दोस्तों, पाकिस्तान से भी ना आ जाए कॉपीराइट। दोस्तों अब अलग अलग साउंड मोड्स चेक करवाने हैं आपको, इसलिए मैंने कॉपीराइट फ्री कोई म्यूज़िक चेक कर लिया है। तो यहाँ से वैसे स्क्रीन दिख नहीं रही होगी, तो मैं पास चला जाऊँगा साउंड बार की। पहले सॉन्ग प्ले करता हूँ, ये सिनेमा मोड
और 25 की ही वॉल्यूम है, यानी 1/4। बेस फुल है। I got big dreams, I'ma do big things. You see me on the big screen looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. For everything that I have, you only got this life, you don't get it back. Make the most of it. AI. And everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. Cause how you do anything is Bass. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach. DTS. Things coming, I ain't bluffing. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change. ये वोकल थे, क्लियर वोकल। दोस्तों अब स्टार्टिंग होगी सिनेमा मोड में, और मैं इसे वॉइस क्लियर वॉइस पे करूंगा, ठीक है। आप वोकल्स पे और हर एक चीज पे ध्यान देना। 1 मिनट प्ले करता हूं, और अब ये सिनेमा पे चल रहा होगा। वॉइस में आपको थोड़ा चेंज देगा, वॉइस थोड़ी और ज़्यादा साफ होगी। तो ये है क्लियर वॉइस जो कि काम करता है। और ऐसा भी नहीं कि म्यूजिक एकदम डाउन कर दे, उसके लिए एक नाइट मोड है। चलो मैं नाइट मोड चेक कराता हूँ। अभी ये क्लियर वॉइस अभी चल रहा है, एक बार फिर से सुनते हैं क्लियर वॉइस। So I fight every day and train, yeah. It'll all be नाइट मोड ऑन है। ऑफ। देखा, नाइट मोड भी बड़ा अच्छा काम करता है, जैसे करना चाहिए वो तो बाकी म्यूजिक को काफ़ी कम कर देता है। दोस्तों अब मैं कोई भी एक ट्रैक चलाऊंगा और अलग अलग साउंड मोड आपको चेक करवाऊंगा, ठीक है। तो आपको फ़र्क पता चलेगा कि जैसे हम स्विच करते साउंड मोड पे क्या फ़र्क पड़ता है। और लेकिन एक बार मैं आपको ये भी दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले चलो मैं AI कर लेता हूँ, क्योंकि शुरुआत इससे होती है, इसके बाद वो सारे चेंज होते हैं। और ये देखो, ये WF यानी कि वूफर जो कि 6 पर है, सेंटर 6 पर है, फुल सराउंड फुल है, यानी कि ये साइड लेफ्ट, ट्रेबल 3 और बेस फुल। ट्रेबल चलो फुल ही कर देते हैं, वैसे फ़र्क तो ठीक है। अब देखो सब फुल है, ठीक है। लेकिन हाँ, जो ओवरऑल वॉल्यूम वो अभी भी 25 पर है, क्योंकि ये बहुत ही लाउड हो जाता है, आपको पता है। सब वूफर जस्ट नीचे ही है, मतलब कि एकदम ग्राउंड पर नहीं है, ये भी ध्यान रखना। ग्राउंड पर ये ज़्यादा अच्छी आवाज़ देता है हर सब वूफर, आपको पता ही होगा। और अब ये देखो AI से। I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave. Don't care what they say. See, yeah, I'm the bank, I'm invested. Yeah, I'ma be the green trip. I'm just playing with the one, 'cause I gotta admit that I'm usually I work hard for my shit. I do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think of hey, yeah, it's a dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. Cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the challenge. I'm the boss with you Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I'll work for this shit. I'm usually lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hardest designer in the honest, I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my. और ये फिर से घूम फिर के AI पर आ गया। इन्होंने तो बड़ी तारीफ करी है AI की कि मतलब अपने आप डिटेक्ट करेगा कि जो स्क्रीन पे चल रहा है उसके अकॉर्डिंग फिट होगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ ये एकदम बेकार मोड है ये AI, मतलब एवरेज है, काम चलाओ, इतनी ज़्यादा हाइप वाली बात है नहीं इसमें। और
मुझे सिनेमा सबसे नंबर 1 लगा, सबसे बेस्ट। सेकंड नंबर पे है DTS X यानी DTS वर्चुअल X, ठीक है। और तीसरे नंबर पे स्टैंडर्ड पे बहुत अच्छी आवाज़ आती है। और जो ये स्पीकर हैं एकदम कोने वाले 2, ये सराउंड का काम करते हैं, ठीक है। तो जैसे हम सराउंड प्लस माइनस करते हो सिर्फ इनकी आवाज़ घटती बढ़ती है, और सेंटर में सिर्फ इसकी बढ़ेगी घटेगी। और जब हम ओवरऑल वॉल्यूम तेज़ करेंगे तो सभी के साथ इनकी, क्योंकि ये राइट लेफ्ट हैं, तो ये ओवरऑल वॉल्यूम के साथ इनकी बढ़ेगी। और W यानी कि वूफर और बेस, ये 2 मोड इस पर यानी सबवूफर पर फ़र्क डालते हैं, ठीक है। और रिमोट में वैसे सारे काम हो जाते हैं। और देखो जो ये बटन है ना, ये मल्टीपर्पज़ बटन है। इसे एक बार क्लिक करेंगे तो ये ऑटो पावर यानी जो ये साउंड बार स्क्रीन के साथ ही ऑन या ऑफ हो, इसके लिए सेटिंग है। और ये सारी सेटिंग, और ये ऑन सराउंड, ये से ऑन पर ही रखना है। इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है। ये सराउंड शुरू से ऑफ मिलेगा, इसे ऑन कर लेना है ऊपर नीचे से। और ये नाइट मोड ऑफ ही रखना है। और ये ऑन TV रिमोट, ये भी ऑन ही रखना है हमेशा। और ये फिर से आ गया ऑटो डिस्प्ले। हाँ, इसकी ये डिस्प्ले हम बंद भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने ऑटो पे रखा हुआ है कि डिम हो जाए। इसे परमानेंटली ऑन या परमानेंटली ऑफ भी कर सकते हैं। और ऑन ऑफ टॉगल करने के लिए ऊपर नीचे वाले बटन काम आते हैं। और ये मल्टीपर्पज़ बटन है, ये सिर्फ साउंड मोड्स का, ये ब्लूटूथ को पेयरिंग में करना हो तो, ठीक है। और इसका तो कोई खास काम नहीं है, बता देगा आपका PCM चल रहा है। अगर डॉल्बी कंटेंट होगा तो डॉल्बी आ जाएगा अपने आप। और ये है जिससे वूफर, सेंटर, सराउंड, ट्रेवल, बेस, ये सारी सेटिंग एडजस्ट होती हैं, ठीक है। तो इतना हार्ड भी नहीं है। और इन्होंने अगर फोकस करें तो बताता हूँ, जो ये रिमोट प्लस माइनस है उसके ऊपर ये थोड़े ये कुछ गोदे हुए ऐसे कुछ लेटर्स हैं। मुझे पता नहीं ये ब्रेल लिपि से कुछ इनका लेना देना या नहीं, लेकिन हाँ वॉल्यूम प्लस माइनस का पता तो चल जाता है। या आप मुझे बताना, इनका कोई ब्रेल लिपि से तो कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो ऐसे फ़ॉन्ट होता है ना। हाँ, ठीक है। तो ये अभी सारा जो चल रहा था HDMI आर्क से चल रहा था, और ऑप्टिकल से चेक करा सकता हूँ, लेकिन मैंने ये देखा कि साउंड एकदम सेम है ऑप्टिकल और HDMI आर्क से। और ब्लूटूथ से भी यहाँ तक की आवाज़ सेम है, कोई डिफरेंस नहीं आता। बहुत ही ज़्यादा दिमाग पे जोर डालें तब जाके लगता होगा वो भी, लेकिन सिर्फ माइंड का ही गेम है, कोई डिफरेंस नहीं है ब्लूटूथ, HDMI आर्क और ऑप्टिकल की साउंड में। दोस्तों भी बताने का बहुत कुछ है इस साउंड बार के बारे में, जो कि है LG SH7Q। तो मिलेंगे एक और फाइनल पार्ट में, जो कि होगा पार्ट 3। तो तब तक के लिए दोस्तों थोड़ा सा वेट कीजिए, मिलेंगे एक फाइनल पार्ट में। एंड बाय बाय।